अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारे सामने है Redmi 9C। इसकी आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे। और काफ़ी दिनों से कोई वीडियो नहीं आई थी, तो उसके लिए मैं पहले से माज़रत कर रहा हूँ कि एक इशू हो गया था इस वजह से। तो Redmi 9C की अनबॉक्सिंग करते हैं, इसकी कटिंग कर लेते हैं। चलिए, इसका बॉक्स खोलते हैं। ये Redmi 9C है, हमारे सामने हमारी डिवाइस है। और पहले बॉक्स के बाहर मैं दिखाना भूल गया, तो बॉक्स के बाहर भी दिखा दें। तो कुछ ख़ास नहीं है बॉक्स के बाहर भी, ना नीचे कुछ भी लिखा, क्योंकि रेडमी वालों ने बहुत कम चीज़ें मेंशन की हुई यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Redmi 9C मिडनाइट ग्रे कलर है इसका, मिडनाइट ग्रे। और ये 2 GB रैम और 32 GB रोम वाला वेरिएंट है। इसका 3 GB रैम और 32 GB रोम वाला वेरिएंट भी होता है। वो उसकी प्राइस तकरीबन 18,000 to 19,000 है ऑलमोस्ट, आई गेस। इसकी प्राइस मैं एंड में बताऊंगा, उससे पहले हम डिवाइस को देख लेते हैं। ये डिवाइस है, इसको देखते हैं। यहाँ पे इसकी मेन हाइलाइट्स मेंशन की गई हैं, जहाँ पे सबसे पहले इसका 13 मेगापिक्सल का AI ट्रिपल कैमरा है। इसका ट्रिपल कैमरा सेटअप है, जिसमें से ये फर्स्ट वाला 13 मेगापिक्सल है, उसके बाद ये 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर है, उसके बाद एक 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है। तो इस तरह ये ट्रिपल कैमरा सेटअप है। इसका फ्रंट कैमरा ये नॉच डिस्प्ले के साथ आता है। इसका फ्रंट कैमरा 5 मेगापिक्सल है। और इसकी स्क्रीन यहाँ पे 6.5 इंचज़ की 6.5 इंच का डिस्प्ले है इसका। और ये 720p का डिस्प्ले है। 5000 mAh की बैटरी है, जो काफ़ी अच्छी है इस प्राइस टैग में। ये इसकी प्राइस मैं एंड में बताऊँगा, तो उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। इसमें मीडियाटेक हीलियो G35 लगा हुआ है, जो कि अगेन एक मीडियम चिपसेट है। मतलब आप इस पे गेमिंग कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि इसकी रैम कम है, 2 GB रैम है, तो इतनी अच्छी गेमिंग नहीं होगी। लेकिन हो जाएगी अगर आप करना चाहें तो। लो सेटिंग पे गेमिंग कर सकते हैं, पबजी वगैरह, फ्री फायर, कॉल ऑफ ड्यूटी आप खेलना चाहें तो वो इस पर आप खेल सकते हैं। चलें आगे बॉक्स के अंदर देखते हैं। ओके जी, तो ये हमारे पास बॉक्स की सारी चीज़ें आ गई हैं। अब हम इसको साइड पे कर देते हैं। इसका वारंटी कार्ड है इसका, जो कि 1 साल की वारंटी है इसकी। तो Xiaomi वाले क्लेम करते हैं इसकी 1 ईयर की वारंटी। उसके बाद बॉक्स में देख लेते हैं बॉक्स में क्या क्या है। इसमें अनफॉर्चुनेटली इसके अंदर कवर नहीं है, सिर्फ बुकलेट्स हैं 2 जो यूज़र मैनुअल गाइड्स हैं। इसमें कवर नहीं आता, बैक कवर। ओके, तो हम अपनी डिवाइस को स्टार्ट कर लेते हैं। कवर उतार लिया, अब हम इसका स्टार्ट करते हैं। 6.53 इंच का डिस्प्ले है, जो नॉच डिस्प्ले है। ओके, जब तक डिवाइस ऑन होती है हम इनको देख लेते हैं, इसके चार्जर और केबल को। ये चार्जर मैं इसको क्लोज़ करके दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये 5 वोल्ट और 2 एम्पेयर के ऊपर चार्ज करेगा आपके मोबाइल को। दिस मीन्स क्या है कि आपका 10 वोल्ट की चार्जिंग है। फास्ट चार्जिंग तो नहीं होगी, लेकिन एक मीडियम लेवल की चार्जिंग हो जाएगी। क्योंकि ये 5000 mAh की बैटरी है इस मोबाइल में, तो उसके लिए अगर 18 वोल्ट का चार्जर होता तो ज़्यादा बेटर रहता, लेकिन 10 वोल्ट का भी ठीक है। इसके साथ हमें जो है वो माइक्रो USB की केबल मिलती है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। ये माइक्रो USB की केबल है। टाइप C नहीं आ सकती, क्योंकि इस प्राइस में टाइप C नहीं आती, तो हम इतना नहीं कह सकते। अब आते हैं इसकी प्राइस की तरफ। तो इसकी प्राइस है ऑफिशियली जो Xiaomi क्लेम करता है, वो है इसकी 16,500 में। आपको ये 2 GB रैम वाला वेरिएंट मिलता है। 2 GB रैम और 32 GB। और काफ़ी ब्रांड्स हैं जो इसके जो है ना 3 GB रैम वाला भी वेरिएंट इसी प्राइस में दे रहे हैं, 3 GB रैम 32 GB रोम वाला। लेकिन Xiaomi ने यही दिया है। स्पेक्स की बात कर लें तो इसकी सेटिंग्स में अगर हम जाएँ तो इसकी ये Android 10 सपोर्टेड है। तो मुझे नहीं ऐसा लग रहा था कि Android 10 होगा, लेकिन ये Android 10 सपोर्टेड है। जैसा कि अगर हम ऑल स्पेक्स में जाते हैं, 2 GB रैम है इसमें, ऑक्टा कोर प्रोसेसर 2.3 GHz का, और Android 10 सपोर्टेड है। जैसा कि यहाँ देख सकते हैं Android 10 सपोर्टेड है ये। तो इस प्राइस में भी Android 10 लेटेस्ट वर्जन आपको मिल रहा है, तो और क्या चाहिए फिर। बात करें इसके कैमरे की, तो इसका बैक कैमरा 13 मेगापिक्सल का है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो
ये 13 मेगापिक्सल का बैक कैमरा ट्रिपल कैमरा सेटअप है। अगर हम इस चार्जिंग डॉक की ले लें तो आप देख सकते हैं 13 मेगापिक्सल है, तो हम इतना नहीं कह सकते, ऑल्दो पिक्चर क्वालिटी बेहतर है, काफ़ी नाइस, काफ़ी अच्छी है, जितना मैं एक्सपेक्ट करता हूँ उससे भी ज़रा बेहतर है इसकी बैक कैमरा की परफॉर्मेंस। और फ्रंट कैमरा की हम इसके पूरे रिव्यू में हम फ्रंट कैमरा की भी दिखाएंगे। ओके, तो ये तो फ़ोन और इसकी अनबॉक्सिंग। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ अगर वीडियो आपको ज़रा से भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। काफ़ी दिन के बाद वीडियो आ रही है, लेकिन फिर भी उसके लिए मैं सॉरी करता हूँ आपको। और एक चीज़ रह गई कि मैं आपको ये इसकी सिम सिचुएशन दिखा देता हूँ। इसके साथ एक ये पिन, सिम इजेक्शन पिन आती है, क्योंकि इस प्राइस में हम चेक भी कर लेते हैं कि आपके पास कितनी स्लॉट्स आती हैं। ओके, तो आपके पास फुल साइज़ स्लॉट आपके पास एक आ रही है, जिसमें आप एक मेमोरी कार्ड और 2 सिम डाल सकते हैं इसमें। तो अगेन एक अच्छा ऑप्शन है कि अगर आप 32 GB रोम भी है बीच में, तो आप मेमोरी कार्ड डाल के एक्सटेंडेबल टू 512 GB तक ये सपोर्ट करता है मेमोरी कार्ड को। तो मेमोरी कार्ड भी आप 16 GB या 32 GB का डाल लें तो आपके पास काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज आ जाती है। आई होप आपको इसका जो है ना अनबॉक्सिंग अच्छी लगी होगी, उम्मीद करता हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर नए हैं तो, और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। और अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर दे दें कि हम अगली वीडियो किस पे बनाएं, ताकि हमें एक आइडिया मिल जाता है कि हमारे सब्सक्राइबर क्या चाह रहे हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।